एक बड़ा सा हरा भरा फार्म था जिसे सब ग्रीन वैली कहते थे। यहाँ की घास इतनी नर्म थी जैसे कोई रेशम का कालीन बिछा हो। इस फार्म का रखवाला था शेरू, एक गोल्डन रिट्रीवर डॉग। शेरू की आंखें बिल्कुल शहद जैसी चमकदार थीं और उसकी दुम हमेशा ऐसे हिलती थी जैसे कोई पेंडुलम हो। एक बारिश वाली सुबह फार्म के मालिक एक छोटे से बछड़े को घर लेकर आए। उसका नाम रखा गया भोलू। भोलू बिल्कुल सफेद रंग का था। बस उसकी एक आंख पर एक छोटा सा काला निशान था जो एक दिल जैसा लगता था। भोलू नया था और थोड़ा डरा हुआ भी। वो अपनी माँ से दूर एक अनजान जगह पर कांप रहा था। शेरू ने जब उसे देखा तो उसके दिमाग में कोई शिकार या काम नहीं आया। उसने बस अपनी गीली नाक भोलू के कान पर रगड़ी और हल्का सा वुफ किया, मानो कह रहा हो, डरो। डिज्नी की फिल्मों की तरह इनकी दोस्ती भी बड़ी अनोखी थी। भोलू को लगता था कि वो भी एक कुत्ता है और शेरू को लगता था कि ये बड़ा सा बछड़ा उसका छोटा भाई है। खेलकूद। शेरू जब अपनी बॉल लेने भागता तो भोलू भी अपने लंबे लंबे पैरों से लड़खड़ाते हुए उसके पीछे निकल पड़ता। भोलू को लगता था कि बॉल पकड़ना ही दुनिया का सबसे बड़ा मकसद है। दोपहर की नींद। जब सूरज बिल्कुल सर पर होता तो दोनों एक पुराने बरगद के पेड़ के नीचे सोते। शेरू भोलू के नर्म पेट पर सर रखकर सो जाता और भोलू अपनी लंबी जीभ से शेरू के कान चाट चाट कर उसे साफ ग्रीन करता। वैली में बहुत बड़ा तूफान आया। बिजली कड़क रही थी और बारिश इतनी तेज थी कि सब कुछ धुंधला हो गया था। फार्म का दरवाजा गलती से खुला रह गया और डर के मारे भोलू बाहर जंगल की तरफ निकल गया। शेरू ने जब देखा कि भोलू अपनी जगह पर नहीं है तो उसने एक पल भी नहीं सोचा। वो तेज बारिश में बाहर निकल गया। भौ भौ! शेरू जोर जोर से चिल्ला रहा था। जंगल घना था और खतरनाक भी। शेरू को डर लग रहा था, लेकिन उसकी दोस्ती डर से कहीं ज्यादा बड़ी थी। आखिरकार उसने एक झाड़ी के पीछे से रोने की आवाज सुनी। भोलू वहां कबाड़ में फंसा हुआ था और डर से कांप रहा था। शेरू ने अपनी पूरी ताकत लगाकर झाड़ियों को हटाया और भोलू को चाटने लगा। उसने भोलू की कॉलर पकड़ी और उसे रास्ता दिखाते हुए वापस फार्म तक लेकर आया। स्वादिष्ट चारा दिया। अब ग्रीन वैली में सब जानते हैं कि अगर शेरू दिखेगा तो भोलू जरूर उसके पीछे होगा। इनकी दोस्ती ने सबको सिखाया कि दोस्ती शक्ल या प्रजाति देखकर नहीं, दिल देखकर की जाती है।